गई माताजी पनीर की सब्जी रखने। इतनी बनाते क्यों है यार? 4 लोगों का परिवार है और पूरे मोहल्ले के लिए बना देती है और आ जाती है मुझे परेशान करने के लिए। एक तो जगह होती नहीं है और ठूस ठूस के भर देती है। आ गए पापा जी। कल मम्मी जी जो लड्डू छुपा के गई थी उसे ढूंढने। एक तो शुगर कम होती नहीं है और जनाब को लड्डू खाना है। अरे यार अभी तो सिर्फ आधा घंटा हुआ है और फिर से आ गए ढूंढने। अरे यार सत्यानाश, मिल गया लड्डू का बॉक्स। अब तो शुगर बढ़ा के ही छोड़ेंगे। आ गए फिर से बॉक्स रखने। पापा जी अंदर कुछ बचाया भी है या सिर्फ खाली बॉक्स ही रख रहे हो? आ गई मैडम पानी पीने। एक तो 2-2 घंटे तक मैं पानी ठंडा करती हूँ और आ जाती है मैडम 1 सेकंड में पूरी बॉटल घटक जाती है, जैसे कि दुबई के रेगिस्तान की ऊँट। अरे मम्मा, नेल पेंट कहाँ रखी है? आ गई राजकुमारी अपनी नेल पेंट ढूंढने। हे भगवान, नेल पेंट को कौन फ्रिज में रखता है? अगर नेल पेंट को फ्रिज में रखना है तो घर में ड्रेसिंग टेबल क्यों बनवाया है? उफ, कितनी बास आई। सुनो, इसे ठीक करने का टाइम आ गया। अरे अरे, मैं बास मार रहा हूँ? अरे यार ये तो जैसे उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। एक तो आंटी जी 2-2 3-3 दिन तक की बासी सब्जी यहाँ पे रख के जाती है और आप बोल रहे हो कि मैं बास मार रहा हूँ। हद ही हो गई यार अब तो। आधे घंटे में मेरी जली रेडी हो जाएगी। अरे अभी सिर्फ 5 मिनट तो हुई है, थोड़ी देर रुक जा मेरी माँ। अरे यार अभी तो सिर्फ 15 मिनट हुई है, जमने तो दे मेरी माँ। अरे यार तो फिर से आ गई। एक काम कर, तू इसे ले जा और खुद ही फूफू करके जमा ले। अरे अरे अरे, आ गए सब के सब एक के बाद एक ठंडी हवा खाने। अगर यहाँ पे ही ठंडी हवा खानी है तो घर में एसी क्यों लगवाया है? सिर्फ मेहमानों को दिखाने के लिए? Thank you for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel and follow me on Instagram and Facebook. Link is in description. Thank you. Bye bye.